1 मिनट से भी कम में 5 ऐसे ताज्जुबजनक सच। चलो शुरू करते हैं। पहला, जब आप छींकते हो उसकी स्पीड लगभग 160 किमी प्रति घंटे तक जा सकती है, इसलिए छींकते वक्त हमेशा मुंह ढकना याद रखें। दूसरा, गर्म पानी कभी कभी ठंडे पानी से तेज जम जाता है, इसे मपेम्बा इफेक्ट कहते हैं। अजीब लेकिन सच्चा। तीसरा, एक घोंघा सही माहौल न मिले तो लगातार 30 साल, अरे नहीं 3 साल तक सो सकता है। चौथा, धरती की सतह का 90% से ज्यादा हिस्सा इंसान ने कभी नहीं देखा, ज्यादातर गहरे महासागरों में है। पांचवा, भारत 2026 तक ओसेन के जरिए छोटे व्यापारियों को बिना गारंटी के सिर्फ डिजिटल रिकॉर्ड पर त्वरित लोन देने वाला है। डिजिटल इंडिया का बड़ा कदम। किस फैक्ट ने सबसे ज्यादा चौंकाया? कमेंट में बताओ। ऐसे और फैक्ट्स के लिए फॉलो करो